1,80,000 के बजट में हमने ये सिस्टम तैयार किया है जो कि फीचर करता है Ryzen 5 7600 प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड हमने यहाँ पर यूज किया है GTX 1660 सुपर 6 GB Asus टफ का ट्रिपल फैन वाला। तो ये जो पूरा जो सिस्टम है ये बना है 1,80,000 के बजट में, जिसकी इनिशियल जो प्राइस है वो है 1,90,000 से 1,95,000 के बजट में ये लाई करता है। हमने अपने क्लाइंट को थोड़ा सा डिस्काउंट देके इसमें 1,80,000 के बजट में फिट किया है। तो सबसे पहले जो प्रोसेसर है वो Ryzen 5 7600 है, जो कि आपको पता है सबसे ज्यादा अच्छा प्रोसेसर जा रहा है इस बजट में, जिसकी जो प्राइस है वो है 54,500 Ryzen 5 7600 ट्रे पैक ये प्रोसेसर आता है। मदरबोर्ड हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है मैसन का B650M वाईफाई मदरबोर्ड है, वाईफाई इसके साथ ही आता है। 35,000 से उसकी प्राइस है और ये 10 मंथ वारंटी के साथ आता है। एनवीएमई हमने यहाँ पर हाई सेमी की लगाई है, 512 GB एनवीएमई लगाई है, जिसकी जो रिटेल प्राइस है वो है 9,500 रुपीज। एनवीएमई हमने यहाँ पर ट्रांसलेट की इस्तेमाल किया है DDR5 5600 मेगाहर्ट्ज की रैम है ये 13,000 की, और ये 1 ईयर वारंटी के साथ ये रैम आती है। कूलर हमने यहाँ पर 4 हीट पाइप्स का लगाया है, ईस्ट का कूलर है, ये इनफ है इस प्रोसेसर को कूल डाउन करने के लिए। इसकी जो प्राइस है वो है 4,500 रुपीज। ग्राफिक कार्ड हमने यहाँ पर 1660 सुपर लगाया है 6 GB का Asus टफ का ट्रिपल फैन का ये कार्ड है। 47,500 का ये ग्राफिक कार्ड है। केसिंग हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है ई ड्रैगन की तरफ से आता है लाइट फ्यूरी केस, सॉरी ड्रीम फायर केस है, और उसके 3 फैंस भी आते हैं इसके। तो ये जो पूरी जो बिल्ड है ये कॉस्ट की है हमारे भाई को 1,80,000 में, और इसका जो मकसद है वो है गेमिंग के लिहाज से इन्होंने सिस्टम ये खरीदा है। इंशाल्लाह आपको पता है सिस्टम का जो है साथ साथ ये अपग्रेडेशन होती रहती है। और अगर आपने भी अपने लिए सिस्टम बनवाना तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है वो है 03214639 ठीक है। हमारा जो ऑफिस है वो है LG02 जय फाइट्स गुलबर्ग 3 लाहौर। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।